हेलो दोस्तों, नमस्कार। सऊदी अरब ताइफ में देखिए 3 दिन से लगातार बारिश हो रहा है। शाम के टाइम दिन भर मौसम सही रहता है, शाम को बारिश आ जाता है। देख सकते हैं आप लोग। वो भी बारिश आता है तो बहुत तगड़ा का बारिश आता है। ऊपर गाड़ियाँ चल रही हैं। रोड जो हाईवे रोड है, नीचे भी एक रोड है, ऊपर भी है। अभी देखिए फिर से थोड़ा कम हो रहा है, थोड़ा आ जा रहा है बारिश जल्द। देख सकते हैं आप लोग। कितना तेज़ बारिश पड़ रहा है। अभी ये रमज़ान का महीना चल रहा है। रमज़ान के महीने में अक्सर बारिश होता रहता है यहाँ पे। बाकी दिन में बारिश नहीं होता है, लेकिन रमज़ान के महीने में अक्सर बारिश होता है। देख सकते हैं आप लोग। बारिश ही बारिश है।
3 दिन से बारिश लगातार हो रही है भाई साहब, देख लीजिए 3 दिन से लगातार बारिश हो रही है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरा चैनल का नाम है प्रकाश ब्लॉग 77, ठीक है। और कमेंट जरूर करिएगा आप लोग। देख सकते हैं आप लोग, मैं अभी सऊदी अरब में हूँ और यहाँ पे बारिश हो रहा है।